Okay, dear students, so today we have this lesson for you, the rain. Rain is a symbol of life, symbol of bliss, blissman happiness, and rebirth of pain. Rebirth of pain, like sometimes we feel very sorrowful conditions after the rain because, you know, flood cases or destruction by rain and the stoppage of life circle. Life activity, social life is totally blocked and stopped. Because of this, we have pain as well when there is lots of rain in our country or anywhere in the world. So this is sometime as well. So, but rain is a good sign of life. It gives life to human, it gives life to plants, it gives life to animals, to birds, and all other wildlife, you can say. So it is enjoyable plus a little bit problematic as well. So before reading this your poem, we have to go through these questions, like pre-reading. It is saying pre-reading, do you enjoy rain and why? Yes, of course, everybody enjoys rain, except some people, because of their mentality, maybe they don't like it in some case. But most of the people, they love it and they enjoy it because sometimes they go out, sometimes they cook food, sometimes they have a get together at home or outside home, and sometimes, especially children, they love to go outside of home to maybe go to the zoo or go to the park or maybe go to the ground to enjoy some sports or maybe games. So like this kind of they enjoy because of the rain. Can you share three good things about rain? Of course, there are many things good, many things good pertaining to the rain. Some few I can describe. For example, after the rain, the trees are fresh and they can grow well. And after the rain, we feel cool and calm so far the weather is concerned. And after the rain, we have lots of water in our dams that is quite required or quite needed for our future activities or future water activities, I mean. And we have crops, to buy rain. So it is very natural way to irrigate our crops with the water of the rain. Likewise, so definitely it has many benefits and less. Okay, dears, there are the many benefits and less issues with the rain, but we enjoy a lot. We enjoy a lot, but if there is an excessive kind of rain, when in a lots of amount, so definitely it creates some problem like flooding in the rivers and crops are destroyed, and maybe some we have to lose some lives and many houses and not nicely constructed houses they have some damage because of the rain. So this is there are some negative aspects of rain as well. Okay, next we start our poem. So we discuss some questions, pre-reading questions. Now we go, for example, for your explanation. I hear leaves drinking rain. Main sunta hun leaves patton ko drinking rain pani peete hue. ड्रिंकिंग रेन जो है ये एक क्वालिटी बयान कर दी गई है, जैसे कि जानदारों की क्वालिटी होती है, इंसानों की होती है, तो ऐसी तमाम क्वालिटीज़ जो कि बेजान चीज़ों को दे दी जाए लाइक दिस, इसे कहते हैं पर्सोनिफिकेशन. ऐसी क्वालिटीज़ जो कि बेजान चीज़ों को जानदार बनाकर पेश किया जाए, जैसे लीव्स जो हैं पानी पी रहे हैं, लीव्स ड्रिंकिंग रेन. सो इस स्टाइल को पर्सोनिफिकेशन कहते हैं पोइट्री की ज़बान में, तो आप ध्यान रखें. तो मैं वो कि शायर कहता है कि मैं जो हूँ सुनता हूँ कि पत्ते जो हैं वो बारिश का पानी पीते हैं, और आई हियर रिच लीव्स ऑन टॉप गिविंग द पुअर बीनीथ ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप. रिच लीव्स यहाँ पर मेटाफर है, ये है पर्सोनिफिकेशन,
यानी जब किसी बेजान चीज़ को जानदार बनाकर पेश किया जाए। और यहाँ पर है मेटाफर। मेटाफर का मतलब होता है जब आप किसी एक चीज़ का कंपैरिजन दूसरी चीज़ से डायरेक्टली करते हैं, डायरेक्टली करते हैं। तो यहाँ पर मेटाफर बयान कर दिया गया है, रिच लीव्स, लीव्स को रिच कह दिया गया है, और गिविंग द पुअर और पुअर लीव कहा गया, रिच लीव और पुअर लीव, लीव्स पत्ते। अच्छा जी, यहाँ पर एक्चुअली शायर आपको बताना चाह रहा है कि जिस तरह ये पत्ते जो हैं, जो ऊपर जो पत्ते होते हैं जब पानी उनके ऊपर पड़ता है, तो वो कहता है कि सबसे पहले तो मैं रिच लीव्स ऑन टॉप गिविंग द पुअर बीनीथ ड्रॉप एंड ड्रॉप ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप। तो मैं सुन रहा हूँ कि पहले पत्तों को पानी जब मिलता है तो वो एक एक कतरा करके पानी, बारिश के पानी का, दूसरे पत्तों को नीचे पहुंचा रहे होते हैं, दे रहे होते हैं। ये पोइट का अपना एक आइडिया है और बहुत ही अच्छी उसने बात समझाई है। वो कहता है कि जिस तरह ये पत्ते जो हैं, बारिश के पानी, जो ऊपर वाले पत्ते हैं वो, उनके पास पानी आता है तो वो खुद तो पानी बहुत ज़्यादा वो लेते हैं, डायरेक्ट पानी का, बारिश का पानी हासिल कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, लेकिन जो नीचे पत्ते होते हैं वो एक एक कतरा करके उन्हें पानी पहुंचता है। तो यहाँ मुराद ये है कि जो ऐसे लोग जो के दौलतमंद लोग हैं या बहुत अच्छे खुशहाल लोग हैं, वेल ऑफ हैं, वो जब खैरात करते हैं, गरीबों को कुछ चैरिटी वगैरह देते हैं, तो वो उनकी मिसाल ऐसे ही है जैसे एक एक सिक्का करके उन्हें चैरिटी दी जा रही हो, जो कि एक डेफिनेटली तकलीफ़ दे अमर है किसी भी शख्स के लिए, गरीब के लिए, जो ये पैसे ले रिसीव कर रहा होता है। तो यहाँ पर शायर ने एक सोसाइटी का एक प्रॉब्लम बयान किया है कि अमीर लोग, वो अमीर हैं और वो हर फैसिलिटी को एंजॉय कर लेते हैं, लेकिन जब गरीबों की बारी आती है तो उन्हें तरसा तरसा कर इस फैसिलिटी से फ़ायदा पहुँचाया जाता है। तो ये बहुत ही चंद सादी सी लाइंस हैं, लेकिन पोइट ने उस आपको सामने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उसको बयान किया है। तो ये जो ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप है सारा प्रोसीजर, इसको वो सिमली यानी कहा जाता है। सिमली हम उसे कहते हैं जब एक काम का, एक काम को दूसरे काम की तरह कह दिया जाए। तो वो यही कह रहा है कि जिस तरह ऊपर वाले पत्ते पानी लेकर निचले पत्तों को देते हैं, बिल्कुल इसी तरह जो अमीर लोग हैं गरीबों को खैरात दे रहे होते हैं। ड्रॉप आफ्टर ड्रॉप को यहाँ पर सिक्के की सेंस में बयान किया गया है कि एक एक सिक्का करके उसे खैरात दी जाती है। टिस अ स्वीट नॉइस टू हीयर दो दीज ग्रीन लीव्स ड्रिंकिंग नियर। कहता है कि वो बहुत ही अजीब सा एक मंज़र है, ख़ूबसूरत मंज़र है, और मैं यहाँ अजीब सा एक शोर सुन रहा हूँ जो कि बड़ा अच्छा लगता है मुझे। स्वीट नॉइस, अच्छा शोर सुनाई दे रहा है कि दीज ग्रीन लीव्स ड्रिंकिंग नियर, के ये जो पानी पी रहे हैं पत्ते बारिश का, वो मैं उन्हें सुन सकता हूँ, मैं बहुत ही करीब हूँ उनके, कि वो इस तरह पानी के साथ बिहेव कर रहे हैं या पानी वो पीना पी रहे हैं, पानी को इंजॉय कर रहे हैं, बारिश के पानी को, पत्ते जो हैं। तो यहाँ पर स्वीट नॉइस जो है पैराडॉक्स है, लिटरेचर की ज़बान में पैराडॉक्स ऐसे लफ्ज़ को कहते हैं जहाँ पर दो मुख्तलिफ आइडियाज़ बयान किए जाते हैं। अब देखिए, नॉइस तो नॉइस होता है, लेकिन वो स्वीट उसने कह दिया, साथ ही अपोजिट हो गया, यानी अजीब सा ख्याल हो गया। अगर तो कहा जाए कि डिस्टर्बिंग नॉइस, फिर तो ये ठीक हो जाएगा, फिर पैराडॉक्स नहीं होगा, क्योंकि नॉइज़ को नेगेटिव ही रहने दिया, जो नेगेटिव है नेगेटिव रहने दिया, जो पॉजिटिव है पॉजिटिव रहने दिया। लेकिन जब हम नेगेटिव को पॉजिटिव बनाना शुरू कर देंगे, कॉम्बिनेशन दे देंगे नेगेटिव पॉजिटिव का, तो फिर ये पैराडॉक्स बन जाएगा, जिस तरह स्वीट नॉइस। तो यहाँ पर आप पैराडॉक्स है, तो यहाँ पैराडॉक्स बयान करते हुए वो कहता है कि मैं ये शोर सुन रहा हूँ, लेकिन ये शोर मेरे लिए बहुत मशहूर कुन है, बहुत अच्छा शोर है, आई एम एन्जॉइंग इट। दीज ग्रीन लीव्स ड्रिंकिंग नियर, और ये जो पत्ते हैं ये पास ही मेरे पानी पी रहे हैं, यानी यहाँ पर भी एक पर्सोनिफिकेशन जो हमने पहले पढ़ी थी दोबारा उसने बयान कर दी है। तो आप देख लें कि ये शायर का बहुत ही गहरा एक आइडिया है जो उसने बारिश के बारे में बयान किया है। And when the sun comes out, और जिस वक़्त फिर
सूरज तुलू होता है, कम्स आउट होता है. आफ्टर दिस रेन शेल स्टॉप, जब ये बारिश रुक जाएगी तो सूरज भी निकल आएगा. ये एक उसकी उम्मीद है और उम्मीद पर दुनिया कायम है और उम्मीद बहादुर ही कर सकते हैं. तो यहाँ पर सूरज जो है वो इलामत है ज़िंदगी की, क्योंकि जैसे सूरज निकलता है हर तरफ रोशनी छा जाती है, हर तरफ पौधे फलना फूलना शुरू कर देते हैं और एक जान पड़ जाती है पौधों के अंदर, इंसानों के अंदर. तो इसीलिए इसको सिंबल ऑफ लाइफ कहा जाता है. तो सूरज जैसे ही, यानी बारिश जैसे ही थमेगी रुकेगी, सूरज निकल आएगा. अ वंडरस लाइट विल फिल ईच डार्क राउंड ड्रॉप. और फिर क्या होगा कि पूरे माहौल में, दुनिया पर, मुल्क में, हर जगह वंडरस लाइट, बहुत ही मशहूर कुन, हैरान कुन लाइट जो है, रोशनी फैल जाएगी. हत्ता के विल फिल ईच डार्क राउंड ड्रॉप, हत्ता के रोशनी उस कतरे में भी दाखिल हो जाएगी जो कि बारिश का कतरा पत्तों के किनारे पर टपकने के लिए तैयार बैठा है. तो ये उसका तखय्युल है, ये उसकी एक परसेप्शन है, बारीक बीनी है जिसको वो बयान कर रहा है खूबसूरत अंदाज में. तो ये उसकी ब्यूटी है, उसने बयान की है कि हर तरफ लाइट रोशनी फैल जाएगी, हत्ता के बारिश के कतरे चमकने लगेंगे और उनकी डार्कनेस ख़त्म हो जाएगी. आई होप द सन शाइन्स ब्राइट, मुझे उम्मीद है कि सूरज जो है वो बड़ी तेज़ी से चमकेगा. और इट विल बी अ लवली साइट, और ये मंज़र खूबसूरत होता चला जाएगा. तो बारिश, आपको पता है, बारिश जहमत भी बन जाती है, कारोबारी ज़िंदगी रुक जाता है. और ट्रैफिक को देख लें, अगर आप फसलों को देख लें, अगर आप मकानात के गिरे हुए मकानों को देख लें, कुछ ज़िंदगियों को ज़ाया होते हुए देखें, तो ये बारिश के ब्लैक एस्पेक्ट्स हैं, यानी नेगेटिव पहलू हैं. और लेकिन अगर हम बारिश के वैसे दूसरी साइड देखें, अदर साइड ऑफ द रेन, सो डेफिनेटली इट इज़ फुल ऑफ हैप्पीनेस, ब्लेस एंड बेनिफिट्स. सो वो आपको बहुत सारे चीज़ें नज़र आएंगी. तो शायर ने दोनों एस्पेक्ट आपके सामने रख दिए हैं और उसको बता दिया है कि किन लोगों के लिए ये जहमत है और किन लोगों के लिए रहमत है. तो बिटवीन उसका ये आइडिया है, आप इसे ध्यान में रखें. और वैसे पोइम एक खूबसूरत पोइम है और उसने बड़े प्यारे अंदाज़ में इसको बयान किया है. तो इस पोइम के अंदर आपने बहुत सारी नई नई चीज़ें, बातें सीखी हैं, जैसे पर्सोनिफिकेशन मैंने बताया, मेटाफर मैंने बताया, सिमली आपको बताई, पैराडॉक्स बता दिया. आप कोई वीडियो वॉच कीजिएगा बार बार ताकि आपको समझ आए क्या हो रहा है और क्यों कहा जा रहा है ये सारी डेफिनेशंस. कुछ क्वेश्चन आपको बताना चाह रहा है, व्हाट डू द रिच एंड द पुअर लीव्स स्टैंड फॉर, मैंने आपको बताया है. ये वो पूछना चाह रहा है कि भाई इनका क्या मतलब है. तो यहाँ तो पत्ते बयान किए हैं लेकिन वैसे इंसानों की तरफ इशारा करना चाह रहा है शायर, अमीर और गरीब. डू यू ऑल्सो लाइक द सन कमिंग आउट आफ्टर द रेन एंड वाई, क्या आपको भी अच्छा लगता है बारिश के बाद सूरज का निकलना? मैंने पहले, यकीनन हमें भी अच्छा लगता है क्योंकि हर तरफ चमक सी आ जाती है. गुसल, जो ये जो कुदरत के मनाजिर गुसल ले लेते हैं बारिश से, उसके बाद सूरज का निकलना मज़ीद निखार पैदा कर देता है उनकी ब्यूटी के अंदर. और कुदरत पूरी आबोताब के साथ, पूरे अपने हुस्न व जमाल के साथ हमारे सामने आ जाती है. तो दैट इज़ वेरी ब्यूटीफुल सीन डेफिनेटली आफ्टर द रेन.